कुत्तों और इंसानों का एक अनोखा रिश्ता है। इसी की एक मिसाल हमें ब्राजील में देखने को मिलती है, जहां आवारा कुत्तों के लिए भी एक टाउन बनाया गया है जिसका नाम फेविला है, जिसका मतलब है गरीबों की बस्ती। यहाँ करीब 1600 से भी ज्यादा कुत्ते रहते हैं और इनके लिए हर महीने दान संस्था से 10 टन खाना आता है। कुत्तों और इंसानों का एक अनोखा रिश्ता है। इसी की एक मिसाल हमें ब्राजील में देखने को मिलती है, जहां आवारा कुत्तों के लिए भी एक टाउन बनाया गया है जिसका नाम फेविला है, जिसका मतलब है गरीबों की बस्ती। यहाँ करीब 1600 से भी ज्यादा कुत्ते रहते हैं और इनके लिए हर महीने दान संस्था से 10 टन खाना आता है।